अलशरा ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट के जरिए हर साल की तरह इस साल भी स्टूडेंट्स ने नीट से टॉप कर कामयाबी हासिल की है। इस साल कई स्टूडेंट्स ने टॉप किया है, जिसमें समरीन ने 665, मदीहा ने 634, ओवेज ने 611, साउथ बिन एस ने 607 और दीगर इन तमाम स्टूडेंट्स ने काफी बेहतर रिजल्ट लेकर आए हैं, जिससे अलशरा ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट के साथ अपने माँ बाप का नाम रोशन किए हैं। नीट 2024 के इन तमाम टॉपर्स के लिए अलशरा ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट के प्रेसिडेंट जनाब डॉक्टर अलहाज गुलाम रब्बानी सर की जानिब से फेलिसिटेशन प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर इन तमाम स्टूडेंट्स की हौसला अफजाई की गई है। और साथ ही रब्बानी सर ने कहा 2025 नीट लॉन्ग टर्म ब्याच के लिए एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं, जहां गर्ल्स के लिए अलग से सेपरेट ब्याच मौजूद है। अगर आप अपने बच्चों को नीट के लिए एक बेहतर इंस्टीट्यूट की तलाश में है तो जरूर अलशरा ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट से रब्ता करें। साल 2024 के नीट टॉपर्स ने फेलिसिटेट कर हौसला अफजाई करता दे खुशी जाहिर कर इस कामयाबी के लिए अलशरा ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट के मैनेजमेंट, टीचिंग स्टाफ और खासकर अपने माँ बाप का शुक्रिया अदा किया है। इन तमाम स्टूडेंट्स और अलशरा ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट के मैनेजमेंट ने क्या कहा, जानने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। अगर आप 2025 नीट लॉन्ग टर्म बैच में एडमिशन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما The program is of low profile because we'll have a bigger function in the days to come. Okay, because I am leaving for Ahmedabad today at about 5 to 6. We don't have the time. In the meantime, I want to see that parents and students should have some courage or at least encouragement. So she has put up this function. Inshallah, when I come back, we'll have a very big gathering along with all the students of first year and second year, inshallah. Okay, now coming to the main point. That Alhamdulillah, this year the students have done very well, not only in PUC exams but also in the NEET. This is the, I think, the first year where last year we had only one girl, I think, who had scored more than 600. This time, more than six students have scored above 600, and nearly 25 students have scored above 500. What I mean is, at least clearly we get about 15 to 20 medical seats. I'm not taking into account the paying capacity of the students or their parents. The thing is clear that you are sending, this is the first batch where Alshare and the students should get that credit that they are sending about clear government seats, not less than 15. Now, the second thing, what I want to clear, ये दूसरी चीज खास तौर पे मैं ये बताना चाह रहा हूं कि जो भी स्टूडेंट्स हु हैव जस्ट मार्जिनली मिस्ड द नंबर, फॉर एग्जांपल इफ दे आर मोर देन 500 एंड दे आर अनेबल टू गेट द सीट, व्हाट यू कॉल मेन एनरोल 500 और 525, ओके, देयर इज अ पॉसिबिलिटी दैट यू माइट हैव नॉट रीच द नंबर व्हाट यू नीड इन द सिलेक्शन ऑफ द नीट व्हाट योर मेडिकल सीट और व्हाटएवर इट मे बी. So, clearly, see, usually or every year, the repeaters are getting more seats. Almost 75% of your quota seats are taken away or grabbed by repeaters. So, this year, sir has decided for starting a repeaters batch.
especially for girls also in GGC branch. So it is all because of the students' convenience. So many of the girls, they used to just keep themselves back because of the co-education and all. So it is a chance for the girls now. They can appear for the repeaters batch here in the main branch as well as in the GGC branch, so that they can improve. So you can easily do qualify the NEET for the second attempt also. If you have scored 400 plus, inshallah you can score 600 plus in your second attempt. So our complete Alshari team message for you all is, do well, you struggle, you work hard, okay? Even for the regular students, even those who are willing for repeating also, if you work hard, definitely you will get the results. मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे यहाँ पर सबसे पहले तो जो पढ़ाई का माहौल क्रिएट किया जाता है, और इस माहौल में नहीं पढ़ने वाला बच्चा भी जो है पढ़ता है और पढ़ के जो है बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आता है। इस बार हमारे यहाँ पे जो है जो 600 अबाउट बहुत सारे स्टूडेंट्स स्कोर करें, जिनको डेफिनेटली जो है मेडिकल सीट ज़रूर मिलेगी। और मैं सभी पेरेंट्स से यह रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप यहाँ पर आइए, आकर जो है हम पे एडमिशन लीजिए, और हम डेफिनेटली जो है आपको मेडिकल सीट दिलाएंगे, क्योंकि यहाँ पर पढ़ाई का माहौल है। लेक्चरर्स जो है बच्चों के अंदर कंपटीशन पैदा करते हैं, और बच्चे जो है खूब मेहनत करते हैं, और मेहनत करके जो है अच्छे रिजल्ट्स देते हैं। इंशाल्लाह हम अगले साल भी इससे बेहतर रिजल्ट देंगे। थैंक यू। माय सेल्फ मदीहा मोहम्मदी एंड अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि मेरे मार्क्स बहुत अच्छे आए और मैं इससे सहमत हूँ, और मेरे पेरेंट्स का बहुत बहुत सपोर्ट है मेरे साथ। थैंक्स टू वीपी मैम एंड सर फॉर सपोर्टिंग अस, लेक्चरर्स फॉर सपोर्टिंग अस एट इन एवरी एट एवरी स्टेप। थैंक यू ऑल। माय सेल्फ वरदा, आई थैंक एवरीबडी हु आर प्रेजेंट हियर, स्पेशली वीपी मैम, प्रेसिडेंट सर। आई एम वेरी वेरी थैंकफुल दैट यू हैव सपोर्टेड मी थ्रू आउट माई जर्नी, रियली वेरी थैंकफुल। टुडे आई एम स्टैंडिंग हियर विद दिस मार्क्स, एंड इंशाल्लाह आई विल सिक्योर अ सीट। जस्ट इट्स जस्ट ऑल ऑफ योर सपोर्ट, रेस्पेक्टेड टीचर्स, फैकल्टीज, एवरीबडी हैव सपोर्टेड वेरी मच। आई एम रियली रियली थैंकफुल टू एवरीबडी प्रेजेंट हियर। आई रियली रियली थैंक माई मदर, माई पेरेंट्स हु आर प्रेजेंट हियर। दिस कॉलेज हैव प्रोवाइडेड मी something which I have never thought. I'm very happy that I never thought that I would even secure this seat, this mark, probably never, but today I'm standing here. If I'm standing, but any one of you can stand, I'm an average student that anybody could be. I have secured not much, but alhamdulillah I'm happy that whatever I have secured, it was my first attempt, and I'm really really thankful to ma'am. She has supported me very very much. We had meetings, she used to call us and ask us what's your doubt and what all we can do for you, how can we encourage you. They have motivated us, they used to set up meetings for motivating us. I'm really really thankful to everybody present here. First of all, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala for granting me this good education and success, and my parents for supporting me. I would like to thank all the lecturers for supporting us and making us work hard towards our dream. मेरा नाम सैलम रहमान है। मैं सबसे पहले अल्लाह ताला का बहुत अल्लाह ताला की बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि उसने इतनी अच्छी कामयाबी अदा की, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं वीपी मैम, वफाक सर, प्रेसिडेंट सर और तमाम लेक्चरर्स का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। उन लोगों ने हमें इतना अच्छा सपोर्ट किया, इतने अच्छे तरीक़े से हमें पढ़ाया, और हर कदम पर हमें सपोर्ट किया, गाइड किया, सही गाइड किया। इसके लिए मैं सबसे ज़्यादा वीपी मैम की भी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। मैं सानिया मीरा, आई एम वेरी थैंकफुल फॉर मैम एंड ऑल द टीचर्स लाइक के आर सर, एस एल मैम, आई आर मैम एंड एस एन सर एंड टी जे सर। इट्स दे वेरेंट हियर, आई विल नॉट हैव सिक्योर दिस सीट। आई एम थैंकफुल फॉर वीपी मैम फॉर लिसनिंग अवर डाउट्स सर एंड एवरीथिंग। थैंक यू मैम, थैंक यू सर। माय सेल्फ शिवा, आई वाज अ रिपीटर हियर एंड आई एम वेरी थैंकफुल टू ऑल द टीचर्स एंड ऑल माय पेरेंट्स फॉर गिविंग मी दिस चांस। आई एम हियर बिकॉज ऑफ देयर एफर्ट्स। थैंक यू वीपी मैम फॉर क्लैरिफाइंग ऑल अवर डाउट्स एंड मेकिंग अस स्टडी सो हार्ड दैट वी कैन सिक्योर अ सीट। थैंक यू एंड एनकरेजमेंट टू द स्टूडेंट्स एंड स्पेंडिंग योर टाइम विद अस। I would like to thank respected parents, colleagues and my dear students
for your cooperative and sincere efforts in scoring excellent marks in the NEET. I thank you one and all. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. मैं अल शराह ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के प्रेसिडेंट बोल रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ये बार के नीट रिज़ल्ट आए हैं और मुतमईन हैं उस रिज़ल्ट से, क्योंकि लास्ट टाइम जब हमारे पास रिज़ल्ट आए थे एक लड़की 612 स्कोर की थी। अब के बार पहला जो हमारा स्कूल की टॉपर लड़की है वो 665 है। अल्हम्दुलिल्लाह नेक्स्ट ईयर जब हम इसके रिज़ल्ट देंगे 700 के ऊपर देंगे। इस साल 600 के ऊपर तकरीबन 7 से 8 लड़कियां आए हैं और 500 के ऊपर 20 से 25 स्टूडेंट्स हैं। इसका मतलब ये है कि क्लियर 15 स्टूडेंट्स मेडिसिन में जाएंगे, 4 या 5 उनके कैटेगरी से जाएंगे। हमारी जो कोशिश थी कि हर साल इस कॉलेज से 25 से 30 स्टूडेंट चले जाएं, अल्हम्दुलिल्लाह ये बार 20 जाएंगे। हम ये वादा करते हैं आपको कि नेक्स्ट ईयर से इस कॉलेज से 30 मिनिमम 30 जाएंगे इंशाल्लाह। फिर उसके आगे साल से 40 के आसपास या फिर 40 से कम कभी नहीं भेजेंगे इंशाल्लाह। और एक खुशखबरी मैं ये देना चाह रहा हूँ कि हम हर साल मेन ब्रांच में हमारे एमएसके मील में रिपीटर्स बैच लॉन्ग टर्म चलाते थे, क्योंकि लड़कियों को और नॉर्थ में मुस्लिम लड़कियों को आना यहाँ पे ज़रा मुश्किल हो रहा है, जिसके लिए हमने इस साल लॉन्ग टर्म कोचिंग खाली गर्ल्स के लिए बसवेश्वर कॉलोनी में हमारा गुलबर्गा गर्ल्स कॉलेज में लॉन्ग टर्म कोचिंग खाली गर्ल्स के लिए रखे हैं। जो भी स्टूडेंट्स 400 मार्क्स के ऊपर स्कोर करे हैं इंशाल्लाह उनको बहुत ही कम फीस में ये पूरी कोशिश करेंगे कि वो जो है ना 600 का मार्क पार करें। और हमारे स्टूडेंट्स सलशारे के स्टूडेंट्स किसी भी सूरत में हम उस रिपीटर्स बैच में ले लेंगे और इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट ईयर मिनिमम से मिनिमम 30 स्टूडेंट्स अल शराह ग्रुप से या फिर अल शराह पीयू कॉलेज से एडमिशन ले लें। अल्हम्दुलिल्लाह मैं पेरेंट्स का ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो हमारे पे एतमाद रखते हैं। स्टूडेंट्स का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क्योंकि वो अपने मेहनत पे खड़े उतरे और हमारे गाइडेंस या फिर उनके फैकल्टीज़ के गाइडेंस पे वो मेहनत करे और आज ये रंग लाए हैं। आई एम समरीन, आई सिक्योर्ड 665 मार्क्स इन नीट 2024 इन माई फर्स्ट अटैम्प्ट। आई वुड लाइक टू थैंक फर्स्टली अल्लाह सुबहान व तआला फॉर दिस अचीवमेंट एंड आई वुड लाइक टू थैंक माई पेरेंट्स हु हैव सपोर्टेड मी एंड आई वुड लाइक टू थैंक वीपी मैम प्रेजिडेंट सर फॉर देयर सपोर्ट गाइडेंस एंड इंस्पिरेशन। दे हैव हेल्प्ड अस अलॉट, दे प्रोवाइडेड अस बेस्ट मटेरियल एंड ऑल ऑफ द थिंग्स वी नीड एंड दे प्रोवाइडेड अस विद बेस्ट लेक्चरर्स। मेरा नाम सऊद बिन सईद है और मैं 607 स्कोर किया हूँ ये बार और ये मेरा सेकेंड अटैम्प्ट था। इसका क्रेडिट मेरे पेरेंट्स और फैकल्टीज को जाता है, स्पेशली KKR सर, IR मैम, उन्होंने सपोर्ट बहुत किए हैं और VP मैम को भी, खास करके अगर कोई प्रॉब्लम हुई या कोई डाउट वगैरह तो उन्होंने बुला के सेपरेटली पूछते थे। मेरा नाम मोहम्मद सफ़ीउल्लाह है, मेरे नीट में ये बार 600 मार्क्स आए हैं और सबसे पहले मैं अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ने मुझे इस जगह पे रखा है ये बार। और इसके बाद मैं अपने पेरेंट्स और हमारे कॉलेज के प्रेसिडेंट सर, वाइस प्रेसिडेंट मैडम और कॉलेज फैकल्टी का बहुत शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि पेरेंट्स ने हमें बहुत इनक्रेज किया इस मुश्किल सी मंजिल पे निकलने के लिए। और इसके साथ हमारे साथ सपोर्ट दिए हैं हमारे प्रेसिडेंट सर, VP मैडम और हमारे कॉलेज के फैकल्टी, और दे रियली हैव हेल्प्ड अस वेरी मच।